बहुत बहुत ज्यादा ही अतरंगी से और सतरंगी से कभी कभी एड्स दिखाए जाते हैं, बहुत ही फनी फनी से, जो बिल्कुल ही मतलब ऐसे लगता है अजनबी से, ऐसा तो हमने कभी नहीं देखा। Hey there, this is Bhavana Sisters. Welcome back to our channel. It's me, Shobha Bhavana. And I'm Mashvi Bhavana. Yes. तो आज हम क्या देखने वाले हैं? आज हम देखने वाले हैं हॉलीवुड्स के फनीएस्ट कमर्शियल एड्स। तो सिर्फ बॉलीवुड में नहीं होते फनी, हॉलीवुड में भी फनीएस्ट एड होते हैं। जी शायद हर जगह होते होंगे। तो चलो देखते हैं। उसे कोई पड़ी नहीं है, हो नहीं रहा हो रहा है। Let's shave. Let him shave fast. Save. मतलब एक घर के लिए, एक ऐड के लिए ना घर तोड़ रहा है। इतना नुकसान तो हमारे घर में होता है। ओह, गाड़ी किधर घुस गया? चला दिया अब इतना बड़ा सा। Sorry. Petrol. Yeah, awesome jeans. The 469 horsepower E55 AMG. Feel. Achhe gaadi ka tha. Yeah, Mercedes hi na kuch bhi. A blindfold, mom, really? Is this necessary? Happy graduation, sweetie. Oh, gift. So married you right now. This is the best day of my life. Hey, Steve. Best gift ever. The car. Best gift ever. Best gift ever. Best gift ever. I love you guys so much. Hey, Mr. Johnson just stole my car. बेटा वो उसी की थी, तुम्हें भ्रम था। गाड़ी का यार था। Swear jar. Every time someone swears, you put a quarter in it. Who gets the money? I don't know. We'll use it to buy something for the office, like a case of Bud Light or something. Fucking awesome. Hey, Bob. Hey, Jim. Eric, I have a bag on line 3 for you. Can I borrow your pen? What is bull ring? Can I borrow your f***ing pen? Will the owner of a white station wagon please go f*** yourself? We're gonna go down there. And we're gonna f*** some a**. We're gonna f*** some a**. We're gonna do whatever we have to, because we're gonna f*** some a**. इतने F word meeting में कौन बोलता है? मैं भी वही सोच रही हूँ. I am so proud of you motherfuckers. Oh, buddy. Refreshingly smooth Bud Light. Always f***ing worth it. Always worth it. ये drink का ad था. Always worth it. कैंडी का ऐड है क्या? क्या है वो? नहीं वही वही दिखा रहे हैं। ए, तुम्हें सबका हार्दिक का सबका एक हाथ बॉडी बिल्डिंग की तरह है, सब औरतों का भी। ओ हाँ, एक हाथ मोटा एक हाथ पतला ऐसा ही मिलता है, उसका एक हाथ बॉडी बिल्डिंग वाला और एक हाथ बिल्कुल पतला सा है। छोटे से बच्चे का भी, कुत्ते कुत्ते का भी। ये किसी बॉडी बिल्डिंग के उसका होगा पक्का, है किसी कैप्सूल वगैरह किसी का होगा एड। वो कैसे लग रहा है इसका एक हाथ जैसे? Welcome home. Mom, Dad,
पर हमारे यहाँ लड़के को ऐसे घर पे लेकेंगे तो क्या होगा? निकल, तू भी निकल हमारे घर से। तुम आई क्यों उधर? ओ भाई साहब। Wait a minute. I've run some more tests, Mr. Davis, and I think I've diagnosed your condition. इसका मतलब समझी? नहीं. It seems that whenever you see Doritos, your nervous system gets overexcited and simply shuts down. अच्छा ये वो nachos का है, I guess. Nachos खा रहा हूँ. So you're saying I can never eat Doritos again? Well, in theory, a large electrical shock could stabilize you, but that would be highly dangerous. So what did the doctor say? Doritos. Oh. वाह सुंदर लग रहा है चिप्स का ऐड है क्या? अरे ओ and your picture freezes, you get irritable. When you get irritable, your work suffers. When your work suffers, the wrong man is convicted. When the wrong man is convicted, he has time to think. When he has time to think, he thinks about you a lot. And when he thinks about you a lot, your house explodes. Don't have your house explode. Get rid of cable and upgrade to DirecTV. Call 1-800-DIRECTV. ये लाइक ये डिश टीवी और ये जैसे वो तो उसका ऐड था टेलर स्विफ्ट #gymflow drake in future टेलर स्विफ्ट करी तो मे बी उसका होगा कुछ म्यूजिक से रिलेटेड होगा ना इतना सन्नाटा क्यों है भाई? मन में गा रही है कि गूंगी हो किसी साउंड सिस्टम का पक्का ऐड होगा किसी हैंड फ्री वगैरह उस किसी साउंड सिस्टम का कुछ तो हो रहा है आ आ मिस All the music, okay, किसी music ad, obviously. Okay, इसके music कान में चल रहा था शायद. हाँ. What would you call them? Delivery. Give me a shot if anybody comes in. You got it. Film का ऐड होगा पक्का किसी. Bud Light, the mother load. Hey, here it comes, hide. For the great taste that won't fill you up and never lets you down. Bartender, 20 Bud Lights. Oh no! Make it a Bud Light. Bichara. Okay. Okay. So ये तो हो गया. That's it. उसे लग गया होगा यार जोर से. वो तूने देखा नहीं वो क्या किया था उसने? यार वैसे कुछ तो समझ ही नहीं आया. मतलब वो ad. दिखा कुछ और रहे थे और वो एंड में ऐड किसी और चीज का निकलता सो फर्स्ट वाला हां मुझे तो लगा कोई पानी क्या ही होगा उसके घर में ऐड है इसमें तो किसी मूवी का सीन चल रहा है मुझे डायनासोर घुस गया मुझे एक बार तो ऐसा लगा कि ये फर्स्ट वाले में ना शायद कोई शेविंग इविंग का है मुझे भी लगा हां वो शेव कर रहा था शायद शेव करने में बिजी है और वाइफ ही कर रही है जो कर रही है हां मुझे भी लगा कि हां वो अच्छी शेव होती है मतलब लाइक क्लीन क्लीन जो होता है पता नहीं चलता क्या मार्केट हो रही है हां
बाद में पता कार का एड है हाँ वो भी मर्सिडीज मतलब थोड़ा तो सोचते कि मैं अब क्या कर रही हूँ हाँ तो थोड़ा एंड तक समझ ही नहीं आता एड है किस चीज का फनी नहीं थोड़ा सस्पेंस वाले थे फनी हॉरिबल टाइप के थे ना ऐसा कुछ था मतलब फनी भी थोड़ा बहुत बट समझ नहीं आता ऐड किस चीज का सेकंड वाला तो वो ओनर की कार को अपने का ओह थैंक यू मामा थैंक यू दिस गलती उनकी है तुम इतने अच्छे कार सामने रखोगे छोटा सा वो सामने रखोगे तो बच्चा उसको उसे उसे देखो उसी को देखा गया ना जो कार सामने है वो बियर फ्रिज था जिसमें बियर्स वगैरह रखते हैं ना वो रूम फ्रिज नहीं होता छोटा सा हां कुछ वैसा ही लग रहा था वो बियर एक्चुअली बड़ी सी चीज रखोगे छोटी सी तो इंसान का ध्यान बड़ी चीज पे जाएगा ये इंसान की फितरत है वो गाड़ी पे ध्यान देगा तो वहां पर थोड़ा समझ में आ गया था गाड़ी का ऐड है वो बड़ा बियर्ड सा था वो जिनकी एक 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 हैंड में मसल थी और एक में पहले तो समझ ही नहीं कि मतलब एक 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 बिल्कुल मसल और एक बिल्कुल मतलब नॉर्मल इतना पतला सा वो मतलब अपने नॉर्मल वो थे उसमें था फिगर में था हाँ और वो डॉग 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 का एक छोटा सा बच्चा था वो गोदी में उसका भी एक हाथ मोटा था और एक हाथ पतला था इससे पता चलता उन्होंने कितनी डिटेलिंग की है डॉग का भी बच्चे का भी मुझे छोटे छोटे बच्चे ऐसे कर रहे थे और वो जो ऑफिस वाला ऐड था किसी ड्रिंक का ऐड था वो सच में यार मीटिंग में इतने एफ वर्ड कौन बोलता है तू बता अपना एक्सपीरियंस मेरी मीटिंग में कभी किसने नहीं बोला इतने एफ वर्ड मेरे ऑफिस में कोई बोल दे तो देख लो मार का रास्ता तो वो दूसरा एफ बोलेगा फायर नहीं मतलब आई डोंट नो ऐसी मीटिंग कहां होती है वो भी ड्रिंक का ऐड एट द एंड जाके पता चला कि वो ड्रिंक का ऐड है जब वो बॉस पी रहा था हां जब सबके हाथ में वो बॉटल थी ऐसे इंडिया में भी बहुत सारे ऐड है ना जो लाइक स्टार्टिंग में कुछ और ही बता रहे होते हैं एंड तक अच्छा इसका ऐड था हाँ कभी नहीं लेकिन ना मोस्टली हमारे यहाँ पर जो एड्स होते हैं वो समझ में आ जाते हैं बहुत ही रेयर होते हैं जो नहीं समझ आते हाँ मे बी वो ना आई थिंक पॉपुलेशन की माइंडसेट का वो होता है हाँ. वहाँ के लोग किसी और तरीके से सोचते हैं शायद हम किसी और तरीके से सोचते हैं इसलिए हमें वो ऐड थोड़ा डिफरेंट लग रहा है और हमारे वाले ऐड उनको डिफरेंट लगते होंगे है ना हमारे एकदम बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं इसकी जो बात बोली होती है इतने पजल नहीं होते हमारे वो स्टार्टिंग से ही उस चीज को लेकर चलते हैं और प्रोडक्ट पहले शोकेस कर देते हैं चलो हाँ इसका है इसमें प्रोडक्ट भी नहीं करते कहानी जैसी जैसे मूवी जैसी शूटिंग होती है ना जैसे वो ट्रेलर था पहला उसने हमें डरा दिया था मुझे लगा हॉरिबल है ये फनीएस्ट है और एक उसका भी है फेवी कॉल का भी है फेवी कॉल के भी थोड़े अटपटे से होते हैं उसमें ऐसे होते हैं जैसे कि वो नाव चल रही है जैसे ओडम मनाते ना साउथ में तो बहुत सारी नावें चलती है तो ऐसी वो नाव चल रही है बीच पे फर्नीचर रख दिया है और यहाँ पे रस्सी बांध दी और उसको खींच रहे उसमें पानी के नीचे भी खींच रहे हैं और वो नहीं टूट रहे तो मतलब फेविकॉल इतना वो आपका फेविकॉल इतना जोरदार असरदार है जो भी है इतनी इतनी अच्छी चिपकाता है कि पानी में भी वो छूटता नहीं टूट रहा है ऐसी एक मतलब पजल टाइप तो नहीं लेकिन फनीएस्ट है मतलब अभी आया कॉलगेट का वो नहीं होता है जो रणवीर सिंह करता है श्रुति के घर में सुबह सुबह आता है श्रुति मतलब दिन अच्छा नहीं मैच अच्छा नहीं गया तो क्या हुआ सुबह नहीं उठोगी टाइम पे और मतलब कुछ ऐसा ही है वो कॉलगेट लेकर आता है और बस गेट से उधर जाने तक ही वो पूरी रेडी हो जाती है तो जब वो खत्म हो गया एड तो मेरा सबसे बड़ा क्वेश्चन ये था कि वो सुबह सुबह श्रुति के घर पे क्या कर रहा है भाई तो उसके घर पे कर रहा है सुबह तो मतलब थोड़े से इलॉजिकल लगते हैं ऑडियंस को तो लगते हैं पता नहीं उनको कुछ और होगा सोचना जो हम नहीं सोच पाए बट हमारे अंदर एक क्वेश्चन होते हैं अजीब से कि सुबह सुबह वो उसके वहाँ पे क्या कर रहा है और मतलब एक डॉक्टर से इतना पूछने में कि मेरा बेटा इतना मीठा खा रहा है तो उसे कैविटी हो जाएगी हम तो कभी नहीं गए तो बहुत ज्यादा ही अतरंगी से और सतरंगी से कभी कभी एड्स दिखाए जाते हैं बहुत ही फनी से जो बिल्कुल ही मतलब ऐसे लगता है अजनबी से ऐसा तो हमने कभी नहीं देखा मतलब आप सोच भी नहीं सकते कुछ अजीब तरह के होते हैं मतलब स्टोरी कुछ अजीब बन रही होती है बाद में अच्छा ये हो रहा है अच्छा इस चीज का एड था वैसा होता है ये भी काफी स्ट्रेंज थे मतलब इसमें तो थोड़ा हिंट भी नहीं दे रहे थे कि हम किस प्रोडक्ट का कर रहे हैं बस लोग अपनी कहानी बनाते जा रहे हैं अपनी चीजें होती जा रही है बाद में पता चल रहा है अच्छा गुड मॉर्निंग इस चीज का ऐड था तो
आज हमने फनीएस्ट एड देखे हॉलीवुड के, बॉलीवुड के भी देखेंगे जल्दी. या सो आज के लिए हम ये रैप अप करते हैं. सो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर. अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन हिट करिए, कमेंट करिए. अगर मतलब अगर आपके पास कोई सजेशंस है, कुछ एडवाइस है हमारे लिए, अगर आप चाहते हैं हम किसी वीडियो पर रिएक्ट करें, तो प्लीज लेट अस नो इन द कमेंट सेक्शन बिलो. और हम आज के लिए बाय बाय, वी विल सी यू नेक्स्ट वीडियो बाय बाय. ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, स्टे होम, स्टे सेफ, टेक केयर.